वाओ, इतना मज़ेदार पास्ता। आप यकीन करेंगे ये एक पूरी जो देगची है ना ये भरी हुई थी। वीडियो में तो इतनी बड़ी देगची नहीं लग रही है कि ये, लेकिन ये देगची एक देग देग के बराबर है। और बच्चों ने खा खा के, यकीन करें मोहल्ले वालों को खुशबू आई है। आधी औरतें तो वहाँ से आई हैं कि भाई हमें बताएं आपने क्या पकाया है। अगर किसी को रेसिपी चाहिए तो मुझे ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में ज़रूर पूछें, मैं उनको ज़रूर ये रेसिपी बताऊंगी। और अगर आपने अपनी उंगलियां खाते खाते चाट ना ली, अगर चम्मच के बगैर खाया, तो मेरा नाम बदल दें।